हे गाइस, मैंने परचेस किया हो मोंट मार्ट का न्यू एक्रिलिक कलर पेंट शेड, जो कि कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है। काफ़ी ये ठीक ठाक पैकेजिंग है। इसमें हमको मिल जाता है 24 शेड्स, 36 ml का एक ट्यूब है। तो गाइस चलिए इसको ओपन करके देखते हैं। गाइस 36 ml कुछ इस तरह के साइज़ में आता है, जो कि काफ़ी ठीक ठाक है मेरे हिसाब से। गाइस इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यूज़ करके देखें कि यूज़ करने में कैसा है। इस तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।